गाइस, क्या आप भी अपने फोन में किसी गाने के रिंगटोन सेट करना चाहते हो? देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फोन की सेटिंग्स में चले जाना है और यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। देखिए, अब आपको यहाँ पे रिंगटोन वाले ऑप्शन में चले जाना है। अब आपके फोन में जितनी भी रिंगटोन्स होंगी वो सब आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। अब आप यहाँ से किसी भी रिंगटोन को अपने फोन में सेट कर सकते हो। और देखिए, अगर आप किसी गाने की रिंगटोन सेट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, चूज लोकल रिंगटोन। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे ऑडियो फाइल वाले ऑप्शन में चले जाना है। अब आपके फोन में जितनी भी डाउनलोडेड रिंगटोन्स होंगी वो सब आपको यहाँ पे दिख जाएंगी, या जितने भी गाने आपके फोन में सेव होंगे वो सब आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। अब आप यहाँ से किसी भी गाने के रिंगटोन को सेट कर सकते हो।